अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू लेक्चर नंबर 28 फॉर द कोर्स इंट्रोडक्शन टू बिजनेस. जस्ट टू टेल यू दैट व्हाट वी विल बी डूइंग दिस चैप्टर इज गोइंग टू बी लॉट डिफरेंट फ्रॉम व्हाट वी हैव डन सो फार. व्हाई? बिकॉज व्हाट वी डिड इन द लास्ट थ्री पोर्शंस ऑफ द बुक बेसिकली कंसर्न्ड द मैनेजमेंट एज टू हाउ टू मैनेज योर ऑर्गेनाइजेशन और द मार्केटिंग एस्पेक्ट ऑफ डूइंग बिजनेस और मे बी हाउ टू जनरली सी एज टू व्हाट अ बिजनेस इज डूइंग. दैट इंक्लूडेड द स्ट्रक्चर ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन, दैट इंक्लूडेड द एनवायरमेंट ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन, दैट included the type of business that you can have, that included a small portion of economics in it as well. So that was concepts and things which would generally relate to any business. So what we've done so far is that we've just finished three portions of our book and we have done almost consecutive 13 chapters of your book. However, in this particular lecture, what we're going to do is we're going to do chapter number 17 and we're going to skip at least 3-4 chapters. In between, we're skipping 14, we're skipping 15, and we're skipping 16. So we've from chapter number 13, we've jumped to chapter number 17, and this is the fourth portion or part four of your course, whereby we will be talking about and discussing things which relates to accounting and which relates to financing and investing activities of any organization. Now, chapter number 17, as I said earlier as well, is about understanding the principles of accounting. We will be talking about as to what accounting is. We will be talking about the importance of accounting. We will be talking about as to who is the concerned person who is involved in these activities. Then we're going to move forward. We're going to talk about different types of financial statements. Hum financial statements ke andar jo jo heads aate hain, hum unko detail mein discuss karenge. Aur phir end mein hum financial ratios ki taraf jayenge, which basically tells एन इंडिविजुअल की कंपनी किस तरीके से परफॉर्म कर रही है इन टर्म्स ऑफ प्रॉफिटेबिलिटी, इन टर्म्स ऑफ लिक्विडिटी, इन टर्म्स ऑफ पेइंग इंटरेस्ट टू पीपल, जनरली इन टर्म्स ऑफ इसका ओवरऑल जो बिजनेस परफॉर्मेंस है, फाइनेंशियल बिजनेस परफॉर्मेंस है, वो क्या होगी. यू एट दिस पॉइंट इन टाइम आई वुड जस्ट सजेस्ट एंड एडवाइज यू कि प्लीज यू डोंट नीड टू बी अफ्रेड ऑफ अकाउंटिंग एंड यू डोंट नीड टू बी अफ्रेड ऑफ फाइनेंस. इट इज नॉट एज डिफिकल्ट एज इट साउंड्स. मे बी यू heard a lot about it before कि जी बहुत मुश्किल होती है, but जितना हम ITB में पढ़ेंगे या जितना हम introduction to business के course में हम finance और accounting पढ़ेंगे, that's still very basic. You will be doing detailed courses, accounting 1, accounting 2 के आप लोग courses next semesters में करेंगे और similarly आप detailed finance के courses भी अपने later on semesters में करेंगे. ITB का purpose finance और accounting का ये नहीं है कि हम आपको master बना दें या हम आपको एक specialist बना दें accounting and finance में. The purpose just is that we just sort of give you a feeler as to what accounting and finance is, ताकि कल को जब आप यही courses independently पढ़ें तो आपको थोड़ा सा idea हो जाए. The second thing that is a little different in this chapter from the previous chapters is कि previous chapters were very जहाँ पर हमने सिर्फ पढ़ना था, समझना था, दैट्स अबाउट इट. अकाउंटिंग थोड़ी सी फ़र्क होती है, उसमें थोड़ा सा समझने का जो एस्पेक्ट है वो रिलेटिवली ज़्यादा, स्पेशली फॉर दोज जिन्होंने पहले कभी अकाउंटिंग नहीं पढ़ी या पहले कभी फाइनेंस नहीं पढ़ी. आई एम गोइंग टू गो एज स्लो एज पॉसिबल एंड आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन एज मच एज आई कैन, ताकि आपको कहीं कोई कन्फ्यूजन हो तो हम उसको एड्रेस कर लें, ताकि आप बिल्कुल क्लियर हों अपने माइंड में एज टू द कॉन्सेप्ट ऑफ अकाउंटिंग. As far as the chapter outline is concerned, well, first up, what we're going to do is we're going to define to you what accounting is. हम accounting के बारे में बात करेंगे, हम accounting information systems के बारे में बात करेंगे, हम bookkeeping के बारे में बात करेंगे और हम role of accountants के बारे में भी बात करेंगे. Then we're going to talk about different concepts of accounting, कि जी accounting क्यों होती है, किस लिए होती है, किसके लिए की जाती है. Then we're going to shift our focus to financial statements. Primarily we will just be discussing three different types of financial statements, जो कि आपकी बैलेंस शीट है, इनकम स्टेटमेंट और स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लोज है. देन वी गोइंग टॉक अबाउट स्टैंडर्ड्स ऑफ रिपोर्टिंग फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, कि आपके क्या स्टैंडर्ड्स हैं या जब आप अपनी फाइनेंशियल पोजिशन कंपनी की आप रिपोर्ट कर रहे होते हैं तो आपको कौन से स्टैंडर्ड्स है, कौन से रूल्स रेगुलेशंस को आपको फॉलो करना पड़ता है. देन वी गोइंग टू शिफ्ट टू फाइनेंशियल रेशियोज, के आप थ्रू फाइनेंशियल रेशियोज आप कंपनी की फाइनेंशियल परफॉर्मेंस को बेहतर तरीके से जज कर सकते हैं, बेहतर तरीके से एनालाइज और अंडरस्टैंड कर सकते हैं. And finally, we will end our chapter with the different aspects of international accounting with respect to international business and global business management.
Now, the very first thing that we need to do today in this particular chapter is define to you what accounting is. Accounting is basically collecting, analyzing and communicating financial information. Simply stating, जब आप collect करते हैं, जब आप analyze करते हैं और जब आप communicate करते हैं किसी भी organization की, किसी भी company की financial information, उसको आप accounting कहते हैं. You need to bring into your mind कि एक organization क्या कर रही है. एक organization जो है वो उसमें management हो रही है, उसमें planning, organizing, leading and controlling हो रही है with reference to the number of people that are working there. उस organization में marketing भी हो रही है, product बन रही है, raw material आ रहा है, product तैयार होकर आगे जा रही है, उसकी pricing हो रही है, उसके बाद उसको distribute किया जा रहा है, promotion पर काम हो रहा है. इन सारी activities में, इन सब चीज़ों में what is happening basically is that money is going out in terms of कि जब आप expenses इनका करते हैं, in terms of कि आपने अपने employees को salary देनी है, बिजली का bill देना है, आपने raw material के पैसे देने हैं, आपने machinery को repair करवाया है. In short, in so many ways, big or small, money is going out of your organization. Similarly, a lot of money is coming into your organization as well. आपने अपनी product बनाई जिसको जब आप sell करते हैं तो selling price, जो भी उसकी selling price हो, वो amount आपकी organization में आता है. आपने कोई investment की है, आपने कहीं से कोई loan लिया है, आपका पैसा आपकी organization में आता है. So in short, when a lot of money is coming in and going out of an organization, what do the organizational people need to do? The organization needs to manage this money, because अगर वो manage नहीं करेंगे इस पैसे को, then what will happen is कि they will have no idea. पैसा आएगा, पैसा चला जाएगा, पता ही नहीं चलेगा कि कितना आया और कितना गया. And then again, an organization, एक independent entity होती है, जिसके board of governors होते हैं, जिसके shareholders होते हैं, जिसके owners होते हैं, जिनको ये बहुत फिक्र होती है कि भाई पैसा कहाँ जा रहा है और कहाँ आ रहा है, because the ultimate goal of any organization is to make profit. और profit तभी होगा जब more money will come in and less money will go out. Simply stating, अगर हम profit की बात करें, तो जब आपके revenue ज़्यादा होंगे, आपके cost कम होंगी, तो अभी आपका revenue बनेगा, right? अब revenue बनने के लिए या profit बनने के लिए, more ज़्यादा बेहतर word है, profit बनने के लिए it is very very important that we know as to where our money is being spent and we know as to where our money is coming from, because only then you will be able to know कि how much profit your company is making. Now, me saying this is very easy कि जी पता होना चाहिए कि पैसा कहाँ से आ रहा है, कहाँ से जा रहा है, लेकिन organizations के लिए ये इतना आसान काम नहीं है. इस पूरे काम को या money management को आप कैसे करते हैं, यही काम आपकी accounting का होता है, जो कि information collect करती है. Sales वालों से पूछेगी कि अच्छा कितनी sales हुई, आपने कितना पैसा कमाया. Production वालों से पूछेगी कि अच्छा आपने कितने का raw material लिया. Operations वालों से पूछेगी अच्छा आपने कितने लोग hire किए. रिसर्च एंड डेवलपमेंट वालों से पूछोगे कि अच्छा आपने कौन कौन सा मटेरियल खरीदा. इन शॉर्ट, दे विल कलेक्ट इन्फॉर्मेशन फ्रॉम ऑल सोर्सेज, देन दे विल एनालाइज दैट इन्फॉर्मेशन. अच्छा जी कौन सी कॉस्ट है, कितना पैसा गया, कितना पैसा आया, इस पैसे को हम कहाँ रखेंगे, इस पैसे को हम कहाँ डालेंगे. एंड फाइनली जब वो एनालाइज कर लेंगे तो फिर वो इस सारी इन्फॉर्मेशन को कम्युनिकेट भी करेंगे टू द स्टेक होल्डर्स, चाहे वो आपके ओनर्स हों, चाहे वो आपके बोर्ड ऑफ गवर्नर्स हों, चाहे वो आपके शेयर होल्डर्स हों, चाहे वो कोई भी इंडिविजुअल हो जो कि उस कंपनी से जिसका कोई बिजनेस है या उस कंपनी से जिसका कोई इंटरेस्ट है, उसको आप एक इंफॉर्मेशन जो कि आपने कलेक्ट की, जो कि आपने एनालाइज की थ्रू अकाउंटिंग, आप उसको वो कम्युनिकेट भी करते हैं. नाउ अकाउंटिंग के करने के बेसिकली प्राइमरी दो रीजंस होते हैं. द वेरी फर्स्ट रीजन थ्रू विच यू और ऑर्गेनाइजेशंस डू अकाउंटिंग इज दैट थ्रू अकाउंटिंग यू मेजर बिजनेस परफॉर्मेंस. अगर आप अकाउंटिंग नहीं करेंगे, आपको नहीं पता चलेगा कि प्रॉफिटेबिलिटी कितनी है, आपको नहीं पता चलेगा कि हाउ मच यू स्पेंट एंड हाउ मच यू अर्नड, आपको नहीं पता चलेगा कि कितने एक्सपेंसेस हुए और कितना पैसा ऑर्गेनाइजेशन में आया. सो इन शॉर्ट, वेन एवर यू डूइंग अकाउंटिंग, और वन ऑफ द बेसिक ऑब्जेक्टिव ऑफ डूइंग अकाउंटिंग इज दैट थ्रू अकाउंटिंग यू गेट टू मेजर योर परफॉर्मेंस, यू गेट टू मेजर योर बिजनेस और योर ऑर्गेनाइजेशन परफॉर्मेंस, सी हाउ गुड और हाउ bad your organization is doing. अगर आप पैसा ज़्यादा spend कर रहे हैं और पैसा earn नहीं कर रहे, that means your organization is not doing well. Similarly, आप loan पे loan लिए जा रहे हैं, आपके पास पैसा ही नहीं है वो वापस करने का, again that means that your organization is not doing well. So in short, through accounting you measure your business's
परफॉर्मेंस. एंड जब आप परफॉर्मेंस मेजर कर लेते हैं तो उसके बाद सेकंड ऑब्जेक्टिव ऑफ अकाउंटिंग भी आता है कि अकाउंटिंग हेल्प्स इन मेकिंग द राइट काइंड ऑफ डिसीजंस, या अकाउंटिंग प्रोवाइड्स इंफॉर्मेशन विच हेल्प इन मेकिंग डिसीजंस. जब तक आपको अपनी ऑर्गेनाइजेशन की परफॉर्मेंस का पता नहीं चलेगा, आप सही डिसीजन मेकिंग नहीं कर सकते. यू नीड टू नो एग्जैक्टली कि आपकी इन्वेंट्री कितनी है. यू नीड टू नो एग्जैक्टली कि आपने कितने बैंक से लोन लिया है. यू नीड टू नो एग्जैक्टली कि आपका सेल्स रेवेन्यू कितना है. यू नीड टू नो एग्जैक्टली कि जी आपके एक्सपेंसेस विद रेफरेंस टू मैन्युफैक्चरिंग ऑफ गुड्स कितने हैं. यू नीड टू नो एग्जैक्टली कि जी आपके कितने एम्प्लॉयज़ हैं, आप उनको कितनी सैलरीज दे रहे हैं. यू नीड टू नो कि आपके पास कैश इन हैंड कितना है, या आपके पास फिक्स्ड एसेट्स कितने हैं, या आपके ऑर्गेनाइजेशन कितनी बिल्डिंग्स और कितना लैंड और कितनी मशीनरी ओन करती है. अगर सही तरीके से बिजनेस परफॉर्मेंस की इंफॉर्मेशन जो है वो नहीं कम्युनिकेट होगी, देन ऑटोमेटिकली जो डिसीजन मेकिंग होगी वो फ्लॉड डिसीजन मेकिंग होगी. सो अगेन इट बिकम्स वेरी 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 इंपेरेटिव एंड इम्पॉर्टेंट फॉर ऑर्गेनाइजेशंस टू यूज अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन, बिकॉज इफ दे विल नॉट बी यूजिंग अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन देन वॉट विल हैपन. फर्स्ट अप दे विल नॉट बी एबल टू मेजर देयर परफॉर्मेंस, एंड सेकेंड थिंग दे विल नॉट बी एबल टू मेक इफेक्टिव डिसीजन मेकिंग. अच्छा, अकाउंटिंग के ही रेफरेंस से एक चीज़ होती है बुक कीपिंग. बुक कीपिंग इज जस्ट वन फेज ऑफ अकाउंटिंग वेयर बाय यू रिकॉर्ड ट्रांजैक्शन. सो जो भी ऑर्गेनाइजेशन ट्रांजैक्शन करती है, चाहे उसने रॉ मटेरियल खरीदा, वो भी उसको बुक में रिकॉर्ड किया जाएगा. आपने अपने एम्प्लॉयज़ को सैलरी दी, वो भी आप बुक में रिकॉर्ड करेंगे. आपने एक एसी खरीदा, वो भी आप बुक में रिकॉर्ड करेंगे. आपने कोई मशीनरी खरीदी, वो भी आप बुक में रिकॉर्ड करेंगे. आपने मेंटेनेंस के लिए लोगों को बुलाया ताकि वो मशीनरी ठीक कर दें, वो भी आप बुक में रिकॉर्ड करेंगे. सो बुक कीपिंग, अगर हम टर्म यूज करें, अगेन इट सॉर्ट ऑफ रिलेट्स टू अकाउंटिंग बिकॉज इट्स जस्ट वन ऑफ द फेज ऑफ अकाउंटिंग. बुक कीपिंग इज बेसिकली व्हेन यू आर रिकॉर्डिंग ट्रांजैक्शन. एंड अगेन, रिकॉर्डिंग ट्रांजैक्शन का ये मतलब नहीं है कि अपने जहन में रिकॉर्ड कर रहे हो कि जी मैं जी आपसे कहे कि जी बुक कीपिंग करें, आप कहें जी मैं कर रहा हूँ, मुझे याद रहता है. बुक कीपिंग इज अ प्रॉपर डॉक्यूमेंट दैट यू हैव, जहाँ पर आप लिख कर सारी ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड कर रहे होते हैं फॉर फ्यूचर यूज, फॉर फ्यूचर रेफरेंसेस, एंड अगेन फॉर कम्युनिकेशन पर्पसेस. बुक कीपिंग के बाद एक चीज़ होती है अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन सिस्टम, जिससे हमने बहुत पहले भी बात की कि टेक्नोलॉजी हैज सॉर्ट ऑफ इज एवरीवेयर. चाहे आप मार्केटिंग की बात करें, वहाँ पर मार्केटिंग इन्फॉर्मेशन सिस्टम्स हैं. जहाँ पर आप डिसीजन मेकिंग के बात करें, वहाँ पर भी डिसीजन सपोर्ट सिस्टम्स हैं. हर जगह, इन एवरी एस्पेक्ट ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन, बी इट मैनेजमेंट, बी इट मार्केटिंग, बी इट प्रोडक्शन, बी इट एनीथिंग एक्चुअली, आपका इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी हैज लिटरली सीप्ड इनटू ऑल द प्रोसेसेस ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन. एंड इन द सेम मैनर, इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी नाउ प्लेज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन अकाउंटिंग एज वेल. अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन सिस्टम इज बेसिकली एन इन्फॉर्मेशन सिस्टम विच इज ऑर्गेनाइज्ड प्रोसीजर ऑफ मेजरिंग, कलेक्टिंग, रिकॉर्डिंग एंड रिटेनिंग फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन. सो जब आप अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन सिस्टम की बात करते हैं, बेसिकली एक ऐसे सॉफ्टवेयर की, एक ऐसे सिस्टम की बात करते हैं जो कि कलेक्ट करता है इन्फॉर्मेशन, जो कि रिपोर्ट करता है इन्फॉर्मेशन, जो कि रिकॉर्ड करता है इन्फॉर्मेशन, और इस तरीके से वो सिस्टम इस सारी फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन को मैनेज करता है कि आपके वेरियस लेवल के मैनेजर्स उसको एनालाइज करके सही डिसीजन मेकिंग कर सकें. डिफरेंट जो आपके यूनिट हेड्स हैं या प्रोजेक्ट लीडर्स हैं, वो उस इन्फॉर्मेशन को यूटिलाइज कर सकें और इफेक्टिव डिसीजन मेकिंग कर सकें. अगेन, जिस तरीके से मार्केटिंग इन्फॉर्मेशन सिस्टम है या डिसीजन सपोर्ट सिस्टम है, बिल्कुल उसी तरीके से एक अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन सिस्टम का पर्पस भी सेम होगा, टू मेक एक्यूरेट इंफॉर्मेशन रेडिली अवेलेबल टू द मैनेजर्स सो दैट दे कैन मेक गुड एंड इफेक्टिव डिसीजन मेकिंग. अब एक्यूरेट इंफॉर्मेशन कौन सी होगी? एक्यूरेट इंफॉर्मेशन विद रेफरेंस टू फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन. सारी इंफॉर्मेशन AIS में नहीं आएगी, सिर्फ वही इंफॉर्मेशन AIS में इंक्लूड होगी जो कि फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन है, या इन टर्म्स ऑफ विद रेफरेंस टू मनी जो कि ऑर्गेनाइजेशन में आ रहा है, ऑर्गेनाइजेशन में जा रहा है, उसके रेफरेंस से वो इन्फॉर्मेशन होगी. सो इस इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट करना, रिकॉर्ड करना, रिटेन करना, उसको ये सारा काम जो है आपका अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन सिस्टम करता है.
नेक्स्ट थिंग इज के जी अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन जो है उसको यूज़ कौन करता है, या वाई शुड हम अकाउंटिंग करते ही क्यों हैं, उसका फ़ायदा क्या? मल्टीपल पीपल इन एन ऑर्गेनाइजेशन इनसाइड एंड आउटसाइड द ऑर्गेनाइजेशन हु यूज़ द अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन. सो ये बात नहीं है कि जी अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन सिर्फ मैनेजर्स को चाहिए होती है क्योंकि उनको डिसीजन मेकिंग में हेल्प करते हैं. बिल्कुल उसी तरीके से अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन जो है वो आपके इन्वेस्टर्स को भी चाहिए होती है, जो कि ये डिसाइड करते हैं कि कंपनी अच्छी है या नहीं अच्छी है, इसमें इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए. सो अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन बिकम्स वेरी वेरी यूजफुल इन्फॉर्मेशन फॉर इंडिविजुअल्स बोथ इनसाइड द कंपनी एज वेल एज आउटसाइड द कंपनी. नाउ देयर बेसिकली फाइव डिफरेंट टाइप ऑफ यूजर्स ऑफ अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन. फर्स्ट अप आर मैनेजर्स. मैनेजर्स वी नो हु दे आर, राइट? देयर पीपल हु आर वर्किंग इन वेरियस डिपार्टमेंट. सेल्स में होंगे, फाइनेंस में होंगे, एचआर में होंगे, प्रोडक्शन में होंगे, इन्वेंट्री कंट्रोल में होंगे, एंड दे आर कंटिन्यूसली इन नीड ऑफ अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन. अब क्वेश्चन ये आप कर सकते हैं कि जी उनको क्या अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन चाहिए. मार्केटिंग मैनेजर है, वो अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन लेकर क्या करेगा? उस एक मैनेजर को अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन गोल्स बनाने के लिए चाहिए, प्लान्स बनाने के लिए चाहिए और बजट मेकिंग के लिए चाहिए. सो लेट्स से अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन क्या होगी कि कंपनी के पास एसेट्स कितने हैं, कंपनी के पास लाइबिलिटीज कितनी है, कंपनीज के पास ओनर्स इक्विटी कितनी है. इस टाइम पर आई कैन सी दैट यू गेटिंग वरिड बिकॉज ना मैंने आपको एसेट बताया, ना मैंने आपको लाइबिलिटी बताया, ना मैंने आपको ओनर्स इक्विटी बताया. वी जस्ट गोइंग टू एक्सप्लेन ऑल दोज थिंग्स अप इन द लेटर पार्ट ऑफ द लेक्चर एंड इन द लेटर स्लाइड. सो डोंट रियली वरी, जस्ट लिसन टू व्हाट आई एम सेइंग. ओके, मैनेजर को अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन क्यों चाहिए? ताकि वो गोल्स, प्लान्स और बजट्स बना सके. वेरी सिंपल अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन एक ये भी हो सकती है कि एक ऑर्गेनाइजेशन के पास कितना पैसा है. नाउ डिपेंडिंग अपॉन कि एक ऑर्गेनाइजेशन के पास कितना पैसा है, एक मार्केटिंग मैनेजर ये प्लान कर सकता है कि जी मैंने न्यू प्रोडक्ट डेवलपमेंट का प्रोसेस कैसे शुरू करना है, या अगर मैंने मार्केटिंग रिसर्च करवानी है तो मैं ऑब्जर्वेशन करवाऊंगा या एक्सपेरिमेंटेशन करवाऊंगा. सो बेसिकली कोई भी मैनेजर हो, किसी भी डिपार्टमेंट का मैनेजर हो, उसके लिए जो अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन होते हैं, जो फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन होते हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है बिकॉज उसकी बेसिस पर वो गोल्स भी बनाता है, वो प्लान्स भी बनाता है और वो बजट्स भी बनाता है. The second users of accounting information are employees and unions. अब question ये आया कि भाई employees और unions को क्या फर्क, के ऑर्गेनाइजेशन की फाइनेंशियल सिचुएशन क्या है? एम्प्लॉयज़ को तो सबसे ज़्यादा फर्क पड़ता है बिकॉज देयर अमाउंट ऑफ कंपनसेशन इज डायरेक्टली डिपेंडेंट अपॉन हाउ मच द कंपनी इज अर्निंग. इफ द कंपनी इज अर्निंग मोर, इफ द कंपनी इज मेकिंग मोर प्रॉफिट, ऑटोमेटिकली द कंपनी विल बी इन अ पोजिशन टू पे मोर सैलरीज टू द एम्प्लॉयज. सिमिलरली जितना अच्छा कंपनी करेगी उतने अच्छे कंपनसेशन पैकेजेस भेजेगी कि जी हॉलीडे पैकेज क्या होगा और वेकेशन पैकेज क्या होगा और हेल्थ इंश्योरेंस कितनी कवर करेगी. सो एम्प्लॉयज आर वेरी मच इंटरेस्टेड इन द अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन जस्ट टू सी कि जी उनकी ऑर्गेनाइजेशन चल कैसे रही है, कितना प्रॉफिट बना रही है, पिछले 5 साल में कितना प्रॉफिट बनाया, क्या उसके एसेट्स हैं, क्या उसकी लाइबिलिटीज हैं, क्या उसकी ओनर्स इक्विटी है, डिप्रिसिएशन, इनकम टैक्स कितनी कंपनी दे रही है. सो एम्प्लॉयज आर वेरी इंटरेस्टेड इन नोइंग द अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन जस्ट बिकॉज के जितनी अच्छी उनकी कंपनी होगी इन टर्म्स ऑफ मेकिंग प्रॉफिट्स, उतने ही ज़्यादा उनको कंपनसेशन मिलेंगे, उतने ही ज़्यादा उनको सैलरी मिलेगी, उतने ही ज़्यादा उनको हेल्थ इंश्योरेंस मिलेगी, उतने ही ज्यादा उनके वेकेशन पैकेजेस अच्छे होंगे. द थर्ड पार्टी हु आर वेरी इंटरेस्टेड इन नोइंग हाउ एन ऑर्गेनाइजेशन इज डूइंग इज इन्वेस्टर्स एंड क्रेडिटर्स. Again, investors are those people who invest in a company. So, investors is an individual जो के organization के shares खरीदते हैं, stocks खरीदते हैं और उसके owners बन जाते हैं. So, investors को भी बड़ी ज़रूरत होती है, especially in terms of अगर कोई investor किसी एक particular company में invest करना चाह रहा है तो वो तो बहुत interested होता है कि जी कितना पैसा company में आ रहा है, कितनी cash inflows हैं, कितनी cash outflows हैं, company की profitability हुई या नहीं हुई, या company loss में गई, company के assets कितने हैं, company के loans कितने हैं, कंपनी की लाइबिलिटीज कितनी है. एंड देन बेस्ड ऑन ऑल दीज थिंग्स द इन्वेस्टर इज गोइंग टू मेक डिसीजन, वुड मेक अ लॉजिकल डिसीजन कि जी मैं क्या इस कंपनी में इन्वेस्ट करूं या ना इन्वेस्ट करूं. सिमिलरली क्रेडिटर्स इज अनदर पार्टी जिसको बहुत इंटरेस्ट होता है कि जी अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन कैसी. क्रेडिटर्स आर बेसिकली दोज पीपल जो कि डिफरेंट कंपनीज को लोन्स देते हैं. सो लेट्स से कि इफ एक्स वाई जी कंपनी या मेरी कंपनी जो है वो बैंक जाती है, बैंक को कहती है कि जी मुझको लोन चाहिए,
चाहिए तो जो बैंक है वो क्रेडिटर बन जाता है. अगेन क्रेडिटर के रेफरेंस से अगेन इट इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि कंपनी जो है वो कैसा परफॉर्म कर रही है और कंपनी की परफॉर्मेंस कहाँ से पता चलेगी, थ्रू द अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन. लेट्स से कि मेरी कंपनी बैंक गई, मैंने कहा जी मुझे 200 मिलियन का लोन चाहिए. अच्छा ठीक हो गया. अब बैंक जो है जो वो अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन देखते हैं उनको पता चलता है कि मेरी तो कंपनी ने पिछले 5 साल में कोई प्रॉफिट ही नहीं बनाया. इस केस में क्या वो बैंक मुझको लोन देगा? नहीं देगा. सो दैट इज़ हाउ योर अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन हेल्प्स योर क्रेडिटर्स एज वेल एज इन्वेस्टर्स. देन टैक्स अथॉरिटीज, टैक्स अथॉरिटीज़ के लिए तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन, बिकॉज एक ऑर्गेनाइजेशन कितना टैक्स दे रही है इज डायरेक्टली डिपेंडेंट अपॉन एज टू हाउ मच that particular company is earning. So again, जितनी ज़्यादा earning होगी उतनी ज़्यादा tax होगी. फिर tax के लिए टैक्स अथॉरिटीज़ के लिए ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट होता है कि बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस जो है वो अपनी अर्निंग्स को फुली डिस्क्लोज नहीं करती. फिर वो अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन देखते हैं, फिर वो आपकी स्टेटमेंट्स देखते हैं, फिर वो सारी इन्फॉर्मेशन चेक करते हैं कि भाई कंपनी अर्न कितना कर रही है और कंपनी टैक्स कितना दे रही है. सो टैक्स अथॉरिटीज़ के लिए भी आपकी जो अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन है इट बिकम्स अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन फॉर द टैक्स अथॉरिटीज़. फाइनली गवर्नमेंट रेगुलेटरी एजेंसीज, समथिंग लाइक सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन SECP in Pakistan, they're also very interested to know कि भाई कैसा हो रहा है, क्या चीज़ हो रही है ऑर्गेनाइजेशन में. जो ऑर्गेनाइजेशन की फाइनेंशियल पोजिशन होती है दैट इज डायरेक्टली रिफ्लेक्ट्स हाउ द कंपनी इज परफॉर्मिंग. एकदम से कंपनी एक ऑर्डिनरी कंपनी है, बिल्कुल मीडियम मीडियोकर सा बिजनेस कर रही है, उस कंपनी के पास ढेर सारा पैसा आ गया. भाई कहाँ से पैसा आया? ये तो कंपनी इतना अच्छा चला ही नहीं रही थी, इसका तो इतने प्रॉफिट्स ही नहीं थे, इसकी तो इतनी सेल्स ही नहीं थी. सो अगेन जो आपकी गवर्नमेंट रेगुलेटरी एजेंसीज हैं दे आर ऑल्सो वेरी इंटरेस्टेड इन नोइंग कि जी कितनी प्रॉफिट्स हुए, तो कितनी सेल्स हुई, तो कितने एसेट्स हैं, तो कितने लाइबिलिटीज हैं, इस साल कितने हैं, तो पिछले साल कितने थे, उसके पिछले साल कितने थे. एंड दे कीप अ चेक एंड बैलेंस ऑन द ऑर्गेनाइजेशंस विद रेफरेंस टू द मनी दैट दे आर मेकिंग एंड विद रेफरेंस टू द फाइनेंशियल पोजिशन ऑफ द कंपनी. सो बेसिकली स्पीकिंग या अगर हम जनरली बात करें तो ये 5 different टाइप्स के ग्रुप्स हैं जिनको आपको जिनको ज़रूरत होती है अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन की, और दे कैन बी कॉल्ड एज द यूजर्स ऑफ अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन. दे आर योर मैनेजर्स, दे आर योर एम्प्लॉयज़ एंड यूनियंस, दे आर योर क्रेडिटर्स एंड इन्वेस्टर्स, दे आर योर टैक्स अथॉरिटीज एंड दे आर योर गवर्नमेंट रेगुलेटरी अथॉरिटी. नाउ इस वन टाइम पर जब हम अकाउंटिंग की बात कर ही रहे हैं तो एक चीज़ शायद आपके जहन में आ रही हो और अगर नहीं भी आए तो कोई बड़ी बात नहीं है, इज एन अकाउंटेंट. Who is an accountant? An accountant is an individual जो कि ये सारी activities कर रहा है जिसके बारे में हमने आपसे अभी बात की. वो accounting information collect करता है, वो analyze करता है, वो record करता है, वो report करता है, और वो generally एक accountant एक ऐसी position होती है या एक ऐसा individual होता है एक organization में जो आपकी सारी accounting information को manage करता है और handle करता है in accordance with the accounting principles. और accounting principles कौन से होते हैं? वो generally आपके कुछ generally accepted accounting principles होते हैं जिनको हम GAAP कहते हैं, GAAP. उनको देखते हुए आपके आप अपनी accounting करते हो. So जो बंदा जो कि manage करता है पैसों को, financial position को, financial resources को, जो कि analyze करता है, जो कि retain करता है, जो कि record करता है और communicate करता है सारी information to different people, वो basically accountant होता है. Now accounting जो है वो सिर्फ एक type की नहीं होती, या अकाउंटिंग की वेरियस डिफरेंट ब्रांचेस भी होती हैं. अगर हम ब्रांचेस की बात करें तो हम फाइनेंशियल अकाउंटिंग की भी बात करते हैं, हम मैनेजेरियल अकाउंटिंग की भी बात करते हैं, हम कॉस्ट अकाउंटिंग की भी बात करते हैं, और मे बी देर आर मोर ऑफ देम, बट फॉर टुडेज़ डिस्कशन वी आर ओनली गोइंग टू फोकस ऑन 2 different टाइप्स ऑफ अकाउंटिंग. फर्स्ट टाइप इज कॉल्ड एज फाइनेंशियल अकाउंटिंग एंड सेकेंड वन इज कॉल्ड एज मैनेजेरियल अकाउंटिंग. द डिफरेंस बिटवीन द टू इज दैट वन इज इंटरनल एंड द अदर वन इज एक्सटर्नल. फाइनेंशियल अकाउंटिंग इज बेसिकली दैट अकाउंटिंग विच डील्स with external information जिसको external users use करते हैं. So financial accounting basically is all that information जो कि external users के लिए बनती है, जो कि external parties के लिए बनती है, और एक ऐसी information होती है जो आप outside the company provide करते हो, और वो generally speaking external information होती है. External information का basically मतलब ऐसी information जो external users के लिए हो. On the other hand, managerial accounting is basically that accounting जो के या ऐसी अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन होती है जो कि इंटरनल यूजर्स के लिए बनाई जाती है या की जाती है.
अच्छा, अब आप क्वेश्चन ये कर सकते हैं कि जी एग्जांपल एग्जांपल है कि अगर हम बैलेंस शीट की बात करते हैं या हम इनकम स्टेटमेंट की बात करते हैं या हम स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लोस की बात करते हैं, एसेट्स की बात करते हैं, लाइबिलिटीज़ की बात करते हैं, ये सारी एक्सटर्नल इंफॉर्मेशन है। ये सारी ऐसी इंफॉर्मेशन है जो कि आपके एक्सटर्नल यूज़र्स को चाहिए होती है, आपके इन्वेस्टर्स को चाहिए होती है, आपके क्रेडिटर्स को चाहिए होते हैं, जो लोग ओनर्स हैं उनको चाहिए होते हैं। जनरली दे वॉन्ट टू नो हाउ द कंपनी इज़ प्रोग्रेसिंग। ऑन दी अदर हैंड, अगर ये इन्फॉर्मेशन है कि आप सैलरी कितनी दे रहे हैं या एक पर्टिकुलर जो मशीनरी है उसकी क्या कॉस्ट थी या जो वर्क इन प्रोग्रेस है वो कैसा चल रहा है या वर्क इन प्रोग्रेस पर कितनी कॉस्ट आ रही है या रॉ मटेरियल आपने कितने का ख़रीदा या एक मशीनरी है उसको रिपेयर करने में उसकी मेंटेनेंस में कितने पैसे लगे, दैट इज़ ऑल व्हाट मैनेजेरियल अकाउंटिंग इज़। सो बेसिकली अकाउंटिंग जो जनरल अकाउंटिंग होती है वो दो डिफरेंट टाइप्स की होती है, फाइनेंशियल अकाउंटिंग एंड मैनेजेरियल अकाउंटिंग। फाइनेंशियल अकाउंटिंग इज financial accounting contains that accounting information which is primarily used by the external users, and your managerial accounting information is that information which is generally used by your internal users. Hum apne discussions mein generally speaking financial accounting ko hi cover karenge aur managerial accounting ko cover nahi karenge. अब हम जब अकाउंटिंग की बात कर रहे हैं, व्हाट यू नीड टू अंडरस्टैंड इज़ एन अकाउंटिंग इक्वेशन, जो कि एक बहुत बेसिक और बहुत इम्पॉर्टेंट और बहुत बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक है पूरे अकाउंटिंग के प्रोसेस का। ठीक हो गया ना। बिफोर आई गो इनटू एन अकाउंटिंग इक्वेशन कि अकाउंटिंग इक्वेशन क्या है, जैसे मैंने अभी थोड़ी देर पहले आप लोगों को बताया था कि जी जो भी आप अकाउंटिंग करते हैं या जो अकाउंटेंट अकाउंटिंग या जो अकाउंटेंट फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन को मैनेज करता है, एनालाइज करता है, रिपोर्ट करता है, कम्युनिकेट करता है, दैट इज डन बाय फॉलोइंग द जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स। दिस इज ऑल्सो नोन एज गैप, GAAP। सो ऑल अकाउंटिंग या ऑल फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन की जो मैनेजमेंट होती है, जो रेगुलेशन होती है, वो दैट इज डन थ्रू द जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स। ओके, सो नाउ वी गोइंग टू मूव फॉरवर्ड। आई होप दिस इज वेरी क्लियर टू ऑल ऑफ यू। नाउ जो भी आप अकाउंटिंग करते हैं या जो जो भी आपके अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन जो आप मैनेज करते हैं, वो आप थ्री डिफरेंट हेड्स में मैनेज करते हैं। ठीक हो गया। वो थ्री डिफरेंट हेड्स क्या हैं? एसेट्स एंड लाइबिलिटीज एंड ओनर्स इक्विटी। एंड अच्छा, और ये जो तीनों चीज़ें हैं, एसेट्स, लाइबिलिटीज एंड ओनर्स इक्विटी, ये तीनों चीज़ें जो हैं ये आपकी एक अकाउंटिंग इक्वेशन में डिपिक्ट होती हैं। द अकाउंटिंग इक्वेशन इज बेसिकली दिस, एसेट्स इज इक्वल टू लाइबिलिटीज प्लस ओनर्स इक्विटी। सो एवरी टाइम योर टोटल एसेट्स जो कि एक ऑर्गेनाइजेशन में एग्जिस्ट करते हैं, द ओवरऑल टोटल एसेट्स दैट एग्जिस्ट इन एन ऑर्गेनाइजेशन आर ऑन वन साइड एंड योर लाइबिलिटीज एंड योर ओनर्स इक्विटी आर ऑन द अदर साइड। सो हमेशा ऑर्गेनाइजेशन में क्या होगा कि जो ऑर्गेनाइजेशन के एसेट्स हैं, दे शुड ऑलवेज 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 एंड ऑलवेज be equal to the liabilities and the owner's equity side of the organization. That is why it is called an equation whereby both the sides should be balanced. The assets should be equal to the liabilities and the owner's equity. And jo aapke accountants hote hain wo is same equation ko use karte hain to balance the data. Jo bhi transaction ho rahi hai, for example koi bhi transaction ho rahi hai, us case mein aapki jo ye accounting equation hai वो बैलेंस होनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, आपकी कंपनी ने लोन लिया, अगर आपकी कंपनी लोन लेगी तो क्या होगा, कंपनी के साथ पैसा आएगा, कैश आएगा, बिकॉज आपने लोन दिया, तो आपके एसेट्स जो हैं वो इंक्रीज हो जाएंगे। बिल्कुल उसी की तरीके से जो आपकी लाइबिलिटीज हैं वो भी इंक्रीज हो जाएंगी। क्यों? बिकॉज जब आप लोन लेंगे तो लोन पर इंटरेस्ट भी देना पड़ेगा, लोन की एक अमाउंट है जो कि आपने पूरी पेमेंट भी उसकी वापस करनी है। लोन तो ये तो नहीं है ना कि किसी ने आपको फ्री दे दिया या किसी ने आपको ऐसे दे दिया कि अच्छा भाई तुम इस्तेमाल कर लो, वापस कभी ना करना। लोन इज समथिंग जो कि आपको वापस करना पड़ेगा। तो लोन जब आप किसी भी ऑर्गेनाइजेशन से लोगे या किसी भी बैंक से लोगे तो यस, आपके एसेट्स तो ऊपर जाएंगे, लेकिन साथ ही आपकी लायबिलिटीज भी ऊपर चली जाएंगी। एज अ रिजल्ट ऑफ विच द इक्वेशन विल ऑलवेज बी बैलेंस्ड। और ये हमेशा जहन में रखिएगा कि इफ दिस इक्वेशन इज नॉट बैलेंस्ड, देन दैट डजंट मीन कि इक्वेशन सही नहीं है।
या दैट डजेंट मीन कि इक्वेशन में प्रॉब्लम है, दैट मीन्स कि आपकी कैलकुलेशन में कोई इशू है, या आपने कोई चीज़ सही तरीके से देखी नहीं है, या यू आर मिसिंग आउट ऑन समथिंग, बिकॉज दिस इक्वेशन विल रिमेन बैलेंस्ड ऑलवेज, मतलब कि हमेशा हमेशा ये इक्वेशन जो है ये बैलेंस्ड रहेगी. नाउ आई एम कंटिन्यूसली टेलिंग यू कि जी जो अकाउंटिंग इक्वेशन होती है उसमें एसेट्स भी होते हैं, लाइबिलिटीज भी होती हैं, ओनर्स इक्विटी. क्वेश्चन इज कि तीनों चीज़ें हैं क्या? तीनों चीज़ें ये हैं जी. Assets is any economic resource that is expected to benefit the individual who owns it. So, asset is any resource that you have which will benefit its owner. So, अगर मैं कहती हूँ land, land is an asset because land जो है वो एक resource है, और अगर मैं उस land को बेच दूंगी तो मुझे पैसा आएगा, और अगर land को मैं बेचूंगी जो वो पैसा होगा वो it's basically going to benefit me. अगर मैं बात करती हूँ कि cash है, cash is an asset because cash is again a resource जिसको मैं use करके अपने benefit के लिए बहुत सारी चीज़ें ले सकती हूँ. Similarly, let's say machinery, machinery is an asset as well because machinery को use करके मैं products बना सकती हूँ, products को बेच कर मैं profit बना सकती हूँ. Profit is basically money that I can use for my own benefit. Similarly, building is another asset. Ya jo aapka ghar hai jis mein aap rehte hain, if you own that is also an asset for you, because an asset is any economic resource which is expected to give its owner a benefit. So jo banda us economic resource ko own karta hai usko koi na koi fayda hota hai, koi na koi benefit hota hai by owning of that economic resource. So that is what we call as an asset. Asset ki example mein cash भी आपका एसेट है, लैंड भी आपका एसेट है, ज्वेलरी भी आपका एसेट है, बिल्डिंग भी आपकी एसेट है, मशीनरी भी आपकी एसेट है, फैक्ट्री भी आपकी एसेट है, गाड़ी भी आपकी एसेट है. सो दीज आर ऑल योर एसेट्स, इकोनॉमिक रिसोर्सेज विच आर एक्सपेक्टेड टू बेनिफिट द इंडिविजुअल हु ओन्स इट. अच्छा जी, एक चीज़ हमें समझ में आ गई. सेकेंड थिंग इज़ द लाइबिलिटी. लाइबिलिटी बेसिकली इज़ इट इज़ अ डेट दैट द कंपनी ओज टू द आउटसाइड पार्टी. नाउ ये जो वर्ड है, आई एम श्योर मोस्ट ऑफ यू नो इट, बट जस्ट टू बी ऑन द सेफ साइड, दिस इज़ नॉट कॉल्ड डेप्ट. इसको डेप्ट नहीं कहते, इसको डेट कहते हैं, वेयर बाय दिस बी इज साइलेंट. ओके, सो लाइबिलिटी इज़ द डेट दैट द कंपनी ओज टू द आउटसाइड पार्टी. स्मॉल एग्जाम्पल ऑफ अ डेट इज़ के मैं अपने दोस्त के पास की, मैंने कहा भाई मुझको मूवी देखने जाना है. अच्छा, मूवी देने पैसे, मेरे पास पैसे नहीं है तो तुम मुझे 500 रुपए देती हो? अच्छा, मेरी दोस्त से मुझे 500 रुपए देती है, दैट 500 रुपीज इज अ डेट दैट आई ओ टू माय फ्रेंड, बिकॉज समबडी अदर देन मी या एक आउटसाइड पार्टी ने मुझे वो पैसे लोन पे दिए हैं. लोन इज बेसिकली अ डेट. सो डेट इज बेसिकली लाइबिलिटी इज बेसिकली अ डेट दैट द कंपनी ओज टू द आउटसाइड पार्टीज. लाइबिलिटी इज बेसिकली अ लोन दैट यू हैव टेकन फ्रॉम एन आउटसाइड पार्टी विद द प्रॉमिस दैट यू विल पे द लोन अमाउंट बैक टू दैट पार्टी. सो लाइबिलिटी इसको कहते हैं. सिमिलरली ऑर्गेनाइजेशन की अगर डेट से एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसे एक्सपेंशन की तरफ जाना है, उसे एक और फैक्ट्री जो है किसी और शहर में बनानी है, अब थोड़ा सा तो पैसा उसके पास है लेकिन उसको थोड़ा सा और पैसा चाहिए, इट गोज़ टू अ बैंक एंड सेज कि जी ये हमारा प्लान है, ये हमारा बिजनेस प्लान है, हम इस पर काम करना चाहते हैं, सो इतना पैसा हम इन्वेस्ट करेंगे, बाकी पैसा आप हमें लोन दे दें. तो जब वो लोन बैंक उस ऑर्गेनाइजेशन को दे देता है, तो दैट लोन अमाउंट इज बेसिकली अ डेट दैट द कंपनी ओज to the bank, and the company will have to pay the that loaned amount plus the interest amount back to the bank. So that is what we call as a liability. लाइबिलिटी के बाद तीसरी चीज़ जो आती है अकाउंटिंग इक्वेशन में, वो होती है ओनर्स इक्विटी. ओनर्स इक्विटी इज द अमाउंट ऑफ मनी दैट द ओनर वुड रिसीव इफ दे वुड सेल द बिजनेस. ओनर्स इक्विटी बेसिकली वो पैसा है जो कि ओनर रिसीव करेगा इन केस द ओनर सेल्स इट्स बिजनेस. थोड़ी सी हम हट कर एग्जाम्पल की बात करें, इफ़ यूर ओनर ऑफ अ हाउस, राइट, तो आपकी ओनर्स इक्विटी क्या होगी, या उस जो घर का ओनर है उसकी इक्विटी क्या होगी? उस घर के ओनर की वो इक्विटी होगी या वो पैसा उसकी इक्विटी कहलाएगा कि अगर वो ओनर जो है अपना घर बेच देता है, घर बेच कर जितना पैसा उस ओनर के पास आएगा दैट विल बी कॉल्ड एज द इक्विटी ऑफ दैट ओनर, राइट. बिल्कुल उसी तरीके से ऑर्गेनाइजेशन में ओनर्स इक्विटी क्या होती है, इट इज़ द amount of money that the owner will receive, it is the amount of money that the business owner will receive in case the business owner sells his or her business. तो अगर आप अपने business को बेच दें, अगर आप अपने business को sell off कर दें, और sell off करने के बाद जितना पैसा आपके पास आएगा उसको आप owner's equity कहते हैं.
सो बेसिकली अगेन वी आर हैविंग जो ओनर्स इक्विटी को अगर हम एक्सप्लेन करें थ्रू एन इक्वेशन, इट कैन बी डन बाय दिस. एसेट्स माइनस लाइबिलिटीज इज इक्वल टू ओनर्स इक्विटी. अगर हम घर की एग्जाम्पल लेते हैं, लेट्स से कि जी मैंने घर बनाया, घर बनाने में मैंने 50 लाख अपने लगाए और 10 लाख जो थे वो मैंने बैंक से लोन ले लिया. ठीक हो गया, यहाँ तक बात समझ आए. आई मेड अ हाउस फॉर माई सेल्फ एंड 50 लाख्स आई इन्वेस्टेड माई सेल्फ एंड 10 लाख्स आई टुक फ्रॉम अ बैंक. अब एक दो साल के बाद मैंने कहा यार ये तो घर की प्राइसेस तो बड़ी अच्छी हो रही है और मैंने कोई 60-70 लाख्स का मैंने अपना घर बेच दिया. ना जब मैं 70 लाख का अपना घर बेचती हूँ तो 70 लाख में से जब मैं अपनी 70 लाख विल बी द कॉस्ट ऑफ एन एसेट विच इज दिस. ठीक हो गया, इसमें से मैंने अपनी लाइबिलिटीज को माइनस करना. लाइबिलिटीज क्या थी, जो मैंने 10 लाख रुपए बैंक से लोन लिया, जब मैं 70 लाख में से 70 लाख्स में से व्हेन आई डिडक्ट 10 लाख्स व्हिच आई हैव टू पे बैक टू द बैंक, तो मेरी ओनर्स इक्विटी कितनी रह गई, वापस 60 लाख रुपीज. सो ओनर्स इक्विटी इज बेसिकली द अमाउंट ऑफ मनी दैट एन ऑर्गेनाइजेशन वुड हैव इन केस इट सेल्स इट्स बिजनेस. एंड अगेन जब हम ऑर्गेनाइजेशन की बात करेंगे तो ऑर्गेनाइजेशन के एसेट्स भी होते हैं, ऑर्गेनाइजेशन की लाइबिलिटीज भी होती हैं, ऑर्गेनाइजेशन भी लोन्स लेती हैं, ऑर्गेनाइजेशन भी लोगों को से पैसा लेती हैं, ऑर्गेनाइजेशन भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से पैसा लेती हैं. सो अगर आप ओनर्स इक्विटी किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की कैलकुलेट करेंगे तो एसेट को अपने सारे ऑर्गेनाइजेशनल एसेट्स को बेचकर, मशीनरी, बिल्डिंग, फैक्ट्री, लैंड, कैश, अकाउंट रिसीवेबल, सबको बेचकर अपनी लाइबिलिटीज वापस करके देकर लोगों को जिनको आप ओ करते हैं, जिनसे आपने लोन्स लिए हैं, जिनसे आपने डेट ली है, उनको पेमेंट करके फिर जो आपके पास पैसा बचता है दैट इज कॉल्ड एज योर ओनर्स इक्विटी. सो बेसिकली जो आपकी अकाउंटिंग इक्वेशन होती है उसमें आपके एसेट्स जो होते हैं दैट इज ऑन वन साइड ऑफ द इक्वेशन, ऑन द लेफ्ट साइड ऑफ द इक्वेशन, एंड योर assets are always, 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 always equal to your liabilities and or plus your owner's equity. So that is what your accounting equation is. And we'll just explain to you that assets kya hote hain, liabilities kya hoti hain, or owner's equity kya hoti hai. Again, jo aapki owner's equity hai, that can be positive or negative. Ab, ओनर्स इक्विटी पॉजिटिव कैसे होगी और ओनर्स इक्विटी नेगेटिव कैसे होगी, लेट्स सी द इक्वेशन अगेन. जो हमने इक्विटी कैलकुलेट करने की इक्वेशन बनाई थी हम उससे ये पॉइंट डिस्कस करते हैं. नाउ योर इक्विटी कैन गो पॉजिटिव एंड योर इक्विटी कैन बिकम नेगेटिव. इक्विटी पॉजिटिव कब होगी, विद योर एसेट्स आर मोर देन योर लाइबिलिटीज. अगर आपके एसेट्स 5 लाख हैं और आपकी लाइबिलिटी 1 लाख है तो आपकी ओनर्स इक्विटी 4 लाख की होगी. एसेट्स माइनस लाइबिलिटीज 5 - 1 इज इक्वल टू 4, राइट. सो ओनर्स इक्विटी पॉजिटिव होगी. ऑन दी अदर हैंड अगर आपके एसेट्स कम हैं और आपकी लाइबिलिटी ज़्यादा, लेट्स से कि आपके 4 लाख्स के एसेट्स है और 5 लाख्स की लाइबिलिटीज थी, इस केस में आपकी ओनर्स इक्विटी नेगेटिव हो जाएगी. 4 - 5 इज इक्वल टू -1. दैट मीन्स कि आप कहते जो अपना अगर इक्विटी नेगेटिव की बात करते हैं तो इक्विटी नेगेटिव इक्विटी का क्या मतलब हुआ कि आपका बिजनेस जब अपने सारे एसेट्स बेच देगा और अपने सारे क्रेडिटर्स को और जिन जिससे उसने पैसा लिया है सबको पैसे वापस कर देगा, उसके बाद भी ऑर्गेनाइजेशन के पास या जो ओनर है उसके पास कोई फालतू प्रॉफिट नहीं बचेगा या कोई एक्सेसिव पैसा नहीं बचेगा. हाँ, एक चीज़ ज़रूर बचेगी कि एक्सेसिव क्रेडिटर्स बचेंगे, बिकॉज आपके पास उस वक्त भी उतना पैसा नहीं होगा कि आप अपने सारे क्रेडिटर्स को पे ऑफ कर दें. ऑन द अदर हैंड व्हेन यू हैव योर पॉजिटिव इक्विटीज का मतलब है कि ओनर के पास सब लाइबिलिटीज को पे करने के बाद भी एक पर्टिकुलर अमाउंट जो है वो ओनर के पास बच जाएगी. सो दैट इज व्हाट वी मीन व्हेन वी से कि आपकी जो ओनर्स इक्विटी है इट कैन गो आइदर वेज, इट कैन बी पॉजिटिव एज वेल एज इट कैन बी नेगेटिव. नाउ ओनर्स इक्विटी इज वेरी वेरी मीनिंगफुल फॉर बोथ लेंडर्स एंड इन्वेस्टर्स. लेंडर्स भी देखते हैं कि जी ओनर्स इक्विटी कितनी है और इन्वेस्टर्स भी देखते हैं कि ओनर्स इक्विटी कितनी है. लेंडर्स ये देखते हैं कि जी जितनी ओनर की इक्विटी होगी या जितनी ओनर की इन्वेस्टमेंट होगी उनके अपने बिजनेसेस में उतना ही लेंडर कॉन्फिडेंट होगा, क्योंकि लेंडर को लेंडर इज अगेन अ क्रेडिटर, वो बंदा जो कि पैसे देता है. लेंडर को ये लगेगा कि जी बंदा बहुत सीरियस है, बंदा ने अपना भी बहुत पैसा बिजनेस में डाला हुआ है, बंदा ने अपना बहुत सारा पैसा बिजनेस में इन्वेस्ट किया हुआ है, तो इसका मतलब है वो सीरियसनेस उसकी वो शो करता है. तो लेंडर ज़्यादा कॉन्फिडेंट होता है कि अच्छा चलो ठीक है, वेरी गुड, हम इसको पैसे लेंड कर सकते हैं. ऑन दी अदर हैंड अगर आप इन्वेस्टर के पर्पज से या इन्वेस्टर के परस्पेक्टिव से सोचें कि इन्वेस्टर के लिए ओनर्स इक्विटी क्यों ज़रूरी है, क्योंकि इन्वेस्टर ये देखेगा कि जी ओनर्स इक्विटी कैसी है या ओनर्स इक्विटी क्यों बढ़ रही है,
ओनर्स इक्विटी बढ़ने का ये भी रीजन हो सकता है कि जो कंपनी प्रॉफिट बना रही है वो हर साल वापस बिजनेस में डाल रही है. इसका मतलब है कि कंपनी प्रॉफिटेबल कंपनी है. एक इन्वेस्टर्स के लिए सिर्फ एक प्रॉफिटेबल कंपनी इज अ वेरी बिग रीजन टू इन्वेस्ट इन अ पर्टिकुलर कंपनी. भी प्रॉफिटेबल है, वेरी गुड, वेरी नाइस, इसमें पैसा इन्वेस्ट कर दो. सो इन्वेस्टर्स के लिए भी बहुत ज्यादा जरूरी है आपकी ओनर्स इक्विटी. अगेन हम इस पर्टिकुलर पॉइंट को मे बी आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन इट टू लेटर आफ्टर व्हेन आई टेल यू कि जी आपकी जो सोर्सेज ऑफ ओनर्स इक्विटी हैं वो क्या हैं. आपकी सोर्सेज ऑफ ओनर्स इक्विटी या ओनर्स इक्विटी कैसे बनती है, या अगर मैं कहूँ कि जी ओनर्स इक्विटी 5 लाख की है तो ये 5 लाख का अमाउंट कैसे बनता है. टू सोर्सेज ऑफ ओनर्स इक्विटी. फर्स्ट आप द अमाउंट दैट द ओनर हैज इन्वेस्टेड. जो ओनर्स इक्विटी होती है इट इज बेसिकली, अगर मैं 5 लाख रुपया कहती हूँ तो इसका मतलब है कि जी ये 5 लाख रुपया वो पैसे हैं जो कि ओनर ने खुद अपने पैसे बिजनेस में इन्वेस्ट किए. एंड द सेकंड सोर्स ऑफ ओनर्स इक्विटी इज प्रॉफिट विच इज री इन्वेस्टेड. ठीक है जी, बिजनेस मैंने शुरू किया, मेरा जब मैंने बिजनेस इनिशिएट किया मैंने 5 लाख रुपए अपने बिजनेस में डाल दिए, वो ओनर्स इक्विटी हो गया. उसके बाद पहले साल के बाद मुझे 2 लाख का प्रॉफिट आया, वो 2 लाख का प्रॉफिट मैंने कहीं और इस्तेमाल नहीं किया, मैंने कहीं और यूज नहीं किया, मैंने वापस उस प्रॉफिट को जो कि 2 लाख का आया मैंने वापस अपने बिजनेस में डाल दिया. इसका मतलब क्या हुआ कि अब मेरी ओनर्स इक्विटी 7 लाख या 7 लाख्स की हो गई है. इन 7 लाख्स की अगर हम बात करें कि जी 7 लाख्स कैसे हुई, 5 लाख्स वाज द मनी दैट आई इन्वेस्टेड एट द टाइम ऑफ एट द बिगिनिंग ऑफ द बिजनेस एंड 2 लाख्स वाज द प्रॉफिट दैट आई री इन्वेस्टेड बैक इन टू द बिजनेस. ठीक हो गया. सो दैट इज वॉट योर ओनर्स इक्विटी इज, और दैट इज दीज आर द सोर्सेज ऑफ योर ओनर्स इक्विटी. नाउ कमिंग बैक टू द सेम पॉइंट विच वॉज दिस के जी आपके लेंडर्स और इन्वेस्टर्स के लिए ओनर्स इक्विटी बहुत जरूरी है. लेंडर्स के लिए जो हमने बात की कि भाई जब मैं 5 लाख रुपया अपने पैसे का अपने बिजनेस में इन्वेस्ट करूंगी तो लेंडर और क्रेडिटर भी ये कहेगा कि यार बंदा सीरियस है. अच्छा 5 लाख रुपए अपने उसने अपने इन्वेस्ट किए, इसका तो मेहनत भी करेगा, उसको परेशानी भी होगी अपने बिजनेस की, वो ये भी सोचेगा कि भाई अगर बिजनेस खत्म होगा तो मेरे 5 लाख रुपए भी डूब जाएंगे. तो ऑटोमेटिकली लेंडर्स के जहन में आपके बिजनेस की क्रेडिबिलिटी ज्यादा हो जाती है. उनको लगता है कि जी बंदा सही है, बंदे ने अपना बिजनेस भी अपना पैसा भी हार्ड अर्न्ड मनी जो है वो इन्वेस्ट किया हुआ है तो बंदा सही है, बंदा मेहनत करके हमें वापस हमारे पैसे दे देगा. ऑन द अदर हैंड जो ये इन्वेस्टर्स हैं वो देखते हैं ये प्रॉफिट री इन्वेस्टेड. ये जो लेंडर्स हैं दे लुक एट द अमाउंट ऑफ मनी दैट द ओनर हैज इन्वेस्टेड एंड द इन्वेस्टर्स लुक एट दिस पॉइंट के जी आपके प्रॉफिट री इन्वेस्टेड कितनी है. बिकॉज अगर आपकी ओनर्स इक्विटी हर साल बढ़ रही है इसका मतलब है वेरी नाइस. अब मैं अकेले बिजनेस कर रही थी तो अकेले बिजनेस से मैंने 2 लाख रुपए जो प्रॉफिट री इन्वेस्ट किया, मेरा बिजनेस बढ़ रहा है, मैंने अपने फ्रेंड से कहा कि भाई आई नीड टू हैव मोर मनी व्हाई डोंट यू इन्वेस्ट विद मी. मेरा फ्रेंड सबसे पहले मेरा प्रॉफिट देखेगा जो कि मैंने बिजनेस में वापस री इन्वेस्ट किया कि अच्छा ये कंपनी तो प्रॉफिटेबल है, इतना ज्यादा प्रॉफिट है कि एक्सपेंसेस सब कुछ दे दिलाकर पेमेंट्स कर फिर भी इतना 2 लाख रुपए बिजनेस में इन्वेस्ट कर रही है, वेरी नाइस, ये बिजनेस अच्छा है, आइडिया अच्छा है, मैनेजमेंट अच्छी है, प्रॉफिटेबल ये ऑप्शन है तो चलो इसमें इन्वेस्ट कर देते हैं. सो बेसिकली जो दोनों सोर्सेज हैं दे सॉर्ट ऑफ गिव इन्फॉर्मेशन टू डिफरेंट काइंड ऑफ पीपल. योर लेंडर्स वुड लुक एट द अमाउंट दैट द ओनर हैज इन्वेस्टेड एंड द इन्वेस्टर्स वुड बेसिकली लुक एट द profits that have been reinvested back into the business. Again, same thing, assets minus liabilities is equal to equity. Just so that aapka ek recap ho jaye ki jab hum owners equity ki baat karte hain, that is basically aapki jab assets mein se apne liabilities ko minus karenge to aapki equity aa jayegi. Again, your equity can be positive when your assets are more than your liabilities and your equity can be negative when your liabilities are more than your assets. So again, abhi humne aapko in detail discuss karke samjhaya, bataya, samjhane ki koshish ki कि आपकी ओनर्स इक्विटी क्या है, पॉजिटिव है, नेगेटिव है, लेंडर्स को क्या शो करती है, इन्वेस्टर्स को क्या शो करती है. इसके बाद जब आप अकाउंटिंग या अकाउंटिंग इक्वेशन की बात करेंगे तो एक डबल एंट्री अकाउंटिंग की भी बात होगी. नाउ व्हाट इज अ डबल एंट्री अकाउंटिंग? डबल एंट्री अकाउंटिंग इज दैट एवरी ट्रांजैक्शन अफेक्ट्स टू अकाउंट्स. जो भी ट्रांजैक्शन होगी ऑर्गेनाइजेशन में वो 2 डिफरेंट अकाउंट्स को अफेक्ट करेगी. फॉर एग्जाम्पल, हमारी कंपनी ने बिल्डिंग खरीदी, जब बिल्डिंग खरीदेंगे तो कैसे होगा, क्या होगा, कौन से 2 डिफरेंट अकाउंट्स को वो करेगी या कैसे करेगी. लेट्स से जो बिल्डिंग हमने खरीदी वो उसको हमने लोन लेकर उस बिल्डिंग को खरीदा. दैट मीन्स कि जब हम बिल्डिंग खरीदेंगे तो बिल्डिंग इज एन एसेट, राइट, वो हमारी एसेट साइड पर चली जाएगी. जब एसेट साइड पर जाएगी तो बिल्कुल उसी तरीके से जब सिंस उस बिल्डिंग को लेने के लिए हमने लोन लिया था तो हमारी लोन या लाइबिलिटीज भी इंक्रीज हो जाएंगी. तो
जो एक ट्रांजैक्शन थी कि जी हमने बिल्डिंग ली, तो उस केस में हमारी एसेट्स भी ऊपर गए और हमारे लाइबिलिटीज भी ऊपर गई. एज अ रिजल्ट ऑफ विच जो एक ट्रांजैक्शन थी उसको हमने दो डिफरेंट अकाउंट्स में रिकॉर्ड किया. सिमिलरली लेट्स से कि जी आपने रॉ मटेरियल ख़रीदा, जब रॉ मटेरियल आप ख़रीदेंगे तो उस केस में क्या होगा, उस केस में भी लेट्स से कि आपका रॉ मटेरियल जो है वो तो आपका एसेट साइड पर आ गया कि आपने रॉ मटेरियल ख़रीदा, लेकिन जो आपने रॉ मटेरियल की पेमेंट की करेंगे तो वो आपकी लाइबिलिटी साइड पर चला जाएगा कि जी आपने उसकी पेमेंट कैसे की. सिमिलरली लेट्स से कि आपकी ओनर्स इक्विटी जो है आपने ज़्यादा पैसा जो है उसको अपने बिजनेस में इन्वेस्ट किया, अगर आपने बिजनेस में और ज़्यादा पैसा या प्रॉफिट जो है वो री इन्वेस्ट कर दिया तो उस केस में क्या होगा, जब आप ज़्यादा पैसा वापस अपने बिजनेस में डालेंगे या अपने प्रॉफिट्स को री इन्वेस्ट करेंगे तो कैश जो कि एक एसेट है इट विल गो अप, लेकिन जब कैश ऊपर जाएगा तो बिल्कुल ओनर्स इक्विटी जो कि अमाउंट ऑफ प्रॉफिट दैट यू री इन्वेस्टेड इट विल ऑल्सो गो अप. सो एवरी ट्रांजेक्शन दैट हैपन्स इन एन ऑर्गेनाइजेशन, अगेन कोई भी ट्रांजैक्शन हो, चाहे वो आपने आपने कंपनी के अकाउंट पर जूस पिया हो या कंपनी से पेट्रोल के पैसे लिए हो या कंपनी से के का पैसा यूज़ करके आपने पेपर ख़रीदा हो या आपने मशीनरी खरीदी हो या फैक्ट्री खरीदी हो या बिल्डिंग खरीदी हो या एक और बिजनेस खरीद लिया हो, एवरी ट्रांजैक्शन दैट एन ऑर्गेनाइजेशन विल मेक विल बी एंटर्ड इन टू टू सेपरेट अकाउंट्स. और इसी की वजह से सिंस इट विल बी एंटर्ड इन टू टू सेपरेट अकाउंट्स आपका जो अकाउंटिंग इक्वेजन है इट विल स्टिल रिमेन बैलेंस्ड. अगर एक चीज़ एसेट साइड पर होगी तो उसी अमाउंट की एक और चीज़ या लाइबिलिटीज या ओनर्स इक्विटी साइड पर होगी. अगर कुछ ओनर्स इक्विटी में चेंज आएगा तो बिल्कुल उसी तरीके से कुछ ना कुछ सेम अमाउंट का चेंज एसेट की साइड पर आएगा. अगर लाइबिलिटीज बढ़ेंगी तो बिल्कुल उसी की तरीके से आपकी जो एसेट्स हैं वो भी चेंज होंगे. अगर लाइबिलिटीज कम होंगी तो उस बिल्कुल उसी की तरीके से आपके एसेट्स कम होंगे. फॉर एग्जाम्पल ऐसे कि आपने लाइबिलिटी अपनी कम कर ली, आपने बैंक को लोन वापस कर दिया तो लाइबिलिटी तो कम हो गई, लेकिन बैंक को लोन आप कैसे वापस करेंगे, कैश पैसे देकर वापस करेंगे, राइट? देन ऑटोमेटिकली आपका कैश या एसेट साइड भी कम होगी. सो दैट इज हाउ योर अकाउंटिंग इक्वेशन इज ऑलवेज ऑलवेज बैलेंस, हमेशा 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 के लिए इट इज ऑलवेज बैलेंस. जब आप एक काम करोगे या एक ट्रांजैक्शन एक ऑर्गेनाइजेशन करेगी उसका जो इफेक्ट होगा वो दो डिफरेंट जगहों पर होगा, वो दो डिफरेंट अकाउंट्स में होगा. या तो एक तो आपकी एसेट साइड पर चेंज आएगा और दूसरी साइड पर आपकी ओनर्स इक्विटी या लाइबिलिटी साइड पर चेंज आएगा. अगेन समय मैं अभी आपको बार बार बता रही हूँ कि ये जो डबल एंट्री अकाउंटिंग सिस्टम होता है ये दिस इज द रीज़न व्हाई और दैट इंश्योर्स दैट द अकाउंटिंग इक्वेशन ऑलवेज रिमेन्स बैलेंस्ड. इट इज़ बिकॉज ऑफ दिस डबल एंट्री सिस्टम. बिकॉज अगर हम सिंगल एंट्री पर चलते तो फिर हम लाइबिलिटी साइड इंक्रीज कर देते, हाँ वो तो इंक्रीज हो गई लेकिन एसेट साइड पर कुछ ना होता, या एसेट साइड इंक्रीज हो जाती और लाइबिलिटी साइड पर कुछ ना होता. लेकिन जब एक साइड इंक्रीज होती तो अकाउंटिंग इक्वेशन जो है वो बैलेंस ना रहती, वो इक्वल ना रहती, वो सेम ना रहती. लेकिन सिंस यू हैव अ डबल एंट्री अकाउंटिंग सिस्टम जहाँ पर एक ट्रांजैक्शन दो डिफरेंट अकाउंट्स में रिकॉर्ड होती है, इट इज़ बिकॉज ऑफ दिस पर्टिकुलर रीजन और दिस डबल अकाउंटिंग सिस्टम जो है या डबल एंट्री सिस्टम जो है, दिस इज़ द सिस्टम विच इंश्योर्स कि आपकी जो अकाउंटिंग इक्वेशन है दैट ऑलवेज रिमेन्स बैलेंस्ड. कोई सवाल कोई क्वेश्चन यहाँ तक? अभी तो हम बहुत इजी वाले पार्ट में, अभी लेटर ऑन वी गोइंग टू डिस्कस मोर कॉम्प्लेक्स थिंग्स. अगेन परेशानी की ज़रूरत नहीं है, यू एंड आई टुगेदर वी शुड बी एबल टू मैनेज इट. ओके अच्छा, जस्ट अ क्विक रीकैप ऑफ व्हाट वी हैव डन सो फार. हमने सिर्फ बात करी अकाउंटिंग इक्वेशन की, हमने कहा कि अकाउंटिंग इक्वेशन इज दिस इक्वेशन विच इज़ एसेट्स इज नॉट दिस इक्वेशन. अकाउंटिंग इक्वेशन इज दिस इक्वेशन वेयर बाय योर एसेट्स इज इक्वल टू योर लाइबिलिटीज एंड ओनर्स इक्विटी. एसेट्स क्या हैं? एसेट्स आर बेसिकली एनी इकोनॉमिक रिसोर्स दैट बेनिफिट्स द ओनर, एंड लाइबिलिटीज इज द डेट दैट द कंपनी ओज टू द आउटसाइड पार्टी. ऑन द अदर हैंड योर ओनर इक्विटी इज द अमाउंट दैट द ओनर विल गेट इन केस द ओनर सेल्स द बिजनेस. नाउ ओनर इक्विटी की डिफरेंट सोर्सेज होती हैं. एक सोर्स होता है कि जी ओनर ने खुद अपना कितना पैसा बिजनेस में इन्वेस्ट किया एट द टाइम ऑफ स्टार्टिंग द बिजनेस. सेकेंड,
ओनर जो है वो कितना प्रॉफिट जो है वो री इन्वेस्ट करता है. सो जो ओनर्स इक्विटी की अमाउंट बनती है वो ओनर्स इन्वेस्टमेंट प्लस प्रॉफिट री इन्वेस्टमेंट को ऐड करके बनती है. एंड दैट इज वाई जब हम इक्विटी या ओनर्स इक्विटी कैलकुलेट करते हैं, हम एसेट्स माइनस लाइबिलिटीज करते हैं तो ऑटोमेटिकली आपकी ओनर्स इक्विटी बन जाती है. ओनर्स इक्विटी जो है इट कैन बी पॉजिटिव एज वेल एज नेगेटिव. अगर लाइबिलिटीज ज्यादा होंगे और एसेट्स कम होंगे तो आपकी ओनर्स इक्विटी नेगेटिव हो जाएगी, विच इज नॉट गुड. सिमिलरली अगर आपके एसेट्स ज्यादा होंगे और लाइबिलिटीज कम होंगी तो आपकी ओनर्स इक्विटी हो जाएगी पॉजिटिव, विच इज अ गुड थिंग टू एन एक्सटेंट. अगर बहुत ज्यादा एसेट्स हैं और बहुत कम लाइबिलिटीज हैं तो वो ज्यादा अच्छा नहीं है, बिकॉज दैट बेसिकली मीन्स कि इंडिविजुअल जो है वो पैसे को खर्च नहीं कर रहा है या ऑर्गेनाइजेशन जो है वो पैसे को खर्च नहीं कर रही. पैसे को खर्च करना कभी कभी जरूरी होता है, बिकॉज जब आप एक्सपेंशन करेंगे, ग्रो करेंगे, मशीनरी लाएंगे, इन्फॉर्मेशन टेक्नोलॉजी यूज करेंगे, इंटरनेट पर जाएंगे, आपको पैसा खर्च करना है, राइट? अगर आप ज्यादा पैसा खर्च नहीं करते दैट इज नॉट वेरी गुड. बट ऑन अ जनरल नोट, जनरली स्पीकिंग, अ पॉजिटिव इक्विटी ओनर्स इक्विटी फिगर इज जनरली कंसिडर्ड गुड. अगेन ये वाली बात हम आपको पहले बता चुके हैं कि जो ओनर्स इक्विटी होती है वो पॉजिटिव और नेगेटिव भी हो सकती है, और हमने आपको ये भी बता दिया कि सोर्सेज ऑफ ओनर्स इक्विटी क्या होते हैं. फाइनली हमने ये जो अपना एग्जिस्टिंग जो अभी हम डिस्कस कर रहे हैं ये बात हमने यहाँ ख़त्म की कि डबल एंट्री अकाउंटिंग सिस्टम होता है. डबल एंट्री अकाउंटिंग सिस्टम क्या होता है? ये कि जी हर ट्रांजैक्शन ऑर्गेनाइजेशन की इज एंटर्ड इनटू टू डिफरेंट अकाउंट्स. ओनर ने बिजनेस में पैसा इन्वेस्ट किया तो कैश साइड या एसेट साइड भी ऊपर जाएगी और ओनर्स इक्विटी साइड भी ऊपर आएगी. बिजनेस ने लोन वापस कर दिए, लायबिलिटी नीचे आएगी. लोन कैसे वापस किए? कैश को यूज करके वापस किया तो कैश भी या एसेट साइड भी नीचे आ जाएगी. सो एवरी ट्रांजैक्शन बिग और स्मॉल एट एन ऑर्गेनाइजेशन मेक्स इज और विल ऑलवेज बी रिकॉर्डेड इन टू सेपरेट अकाउंट्स, एंड इट इज बिकॉज ऑफ दिस डबल एंट्री अकाउंटिंग सिस्टम दैट योर अकाउंटिंग इक्वेशन ऑफ एसेट्स इज इक्वल टू लायबिलिटीज प्लस ओनर्स इक्विटी ऑलवेज रिमेन्स बैलेंस्ड. एंड एज आई सेड बिफोर, अगर ये बैलेंस नहीं हो रही है कभी भी अकाउंटिंग में, अगर ये इक्वेशन बैलेंस नहीं हुई, इसमें इक्वेशन की गलती नहीं है, इसमें गलती उस बंदे की है जो इस इक्वेशन को यूज कर रहा है, बिकॉज अकाउंटिंग इक्वेशन विल ऑलवेज बी अ बैलेंस अकाउंटिंग इक्वेशन. नाउ पैसे की हम बात करें, वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, राइट? पैसा आ रहा है, पैसा जा रहा है, पैसा इस्तेमाल हो रहा है, पैसा कंज्यूम हो रहा है. पैसे को मैनेज कैसे करते हैं, या जब हम बात करते हैं ना कि जी आपको अपने शेयर होल्डर्स को एंड आपको अपने ओनर्स को और आपको अपने लेंडर्स को और आपको अपने क्रेडिटर्स को इन्फॉर्मेशन कम्युनिकेट करनी पड़ती है, कैसे कम्युनिकेट करेंगे? इट्स नॉट ऑन अ पीस ऑफ पेपर विच सेज कि जी इतना पैसा आया तो इतना पैसा चला गया तो अब ये करेंगे तो अब वो करेंगे. आप जो कम्युनिकेशन करते हैं अपने फाइनेंशियल रिसोर्सेज की टू योर स्टेक होल्डर्स, दैट इज़ डन थ्रू फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स. के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के थ्रू आप अपने स्टेक होल्डर्स को, स्पेशली ओनर्स को, लेंडर्स को, क्रेडिटर्स को, इन्वेस्टर्स को बताते हैं कि आपकी ऑर्गेनाइजेशन की फाइनेंशियल पोजीशन जो है वो क्या है. नाउ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स आर जनरली ऑफ थ्री डिफरेंट टाइप्स: योर बैलेंस शीट, योर इनकम स्टेटमेंट एंड योर स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो. We're going to do all three of them in detail right now, but just to give you a small idea, a basic idea, ki hoti kya hai. First up is a balance sheet. Balance sheet works on the same principle as the accounting equation. Balance sheet mein aapki assets ek side par hote hain aur aapki liabilities aur owner's equity dusri side par hote hain. So jo accounting equation hai, that is the basis of your balance sheet. And a balance sheet basically it can be called as the picture of the financial position of a company. Ek balance sheet ek picture hoti hai financial position company ki. Balance sheet ye banati hai ki company ki financial position as of one point, as of a specific point kya hai. Jis time par, jis date par balance sheet banti hai, उससे पता क्या चलता है कि जी उस डेट पर कंपनी के एसेट्स कितने थे, कंपनी की लाइबिलिटीज कितनी थी, कंपनी की ओनर्स इक्विटी कैसी थी. सो अ बैलेंस शीट इज बेसिकली अ पिक्चर ऑफ द फाइनेंशियल पोजीशन ऑफ द कंपनी. इट बेसिकली टेल्स दैट. नेक्स्ट अप इज एन इनकम स्टेटमेंट. एन इनकम स्टेटमेंट इज कैन ऑल्सो बी कॉल्ड एज अ प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट और स्टेटमेंट ऑफ रेवेन्यू एंड एक्सपेंसेस. इसके मल्टीपल नाम होते हैं. सो अगर मैं ये पूछूँ कि जी स्टेटमेंट ऑफ रेवेन्यू एंड एक्सपेंसेस क्या है,
तो सोच में नहीं पढ़ना, इट इज एन इनकम स्टेटमेंट. अगर मैं पूछूं भाई राइट अ नोट ऑन द प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट, तो ये नहीं कहना कि मैडम ने पढ़ाया नहीं. प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट इज योर इनकम स्टेटमेंट, या स्टेटमेंट ऑफ रेवेन्यू एंड एक्सपेंसेस इज अगेन कॉल्ड योर इनकम स्टेटमेंट. जो जनरल टर्म या जनरली जो वर्ड यूज किया जाता है वो आपका इनकम स्टेटमेंट होता है. अच्छा जी, अब इनकम स्टेटमेंट क्या चीज़ है? इनकम स्टेटमेंट इज बेसिकली अ स्टेटमेंट विच टेल्स इफ द कंपनी हैज मेड अ प्रॉफिट और द कंपनी हैज मेड अ लॉस. सो पूरी इनकम स्टेटमेंट बनाने के बाद जो लास्ट लाइन होती है, अगर वो पॉजिटिव फिगर है इसका मतलब है कंपनी ने प्रॉफिट बनाया, और अगर वो नेगेटिव फिगर है तो इसका मतलब है कि कंपनी ने लॉस, मतलब ये कंपनी ने प्रॉफिट नहीं कमाया, कंपनी को लॉस हुआ. सो एन इनकम स्टेटमेंट इज बेसिकली अ स्टेटमेंट ऑफ कि कंपनी ने रेवेन्यू कितने अर्न किए, उस रेवेन्यू में से अपने सारे एक्सपेंसिस को माइनस कर लेते हो, एंड यू फिगर आउट कि जी क्या कंपनी प्रॉफिटेबल थी या कंपनी इन लॉस थी. फाइनली आपकी स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो आती है. स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो इज बेसिकली अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट. इसके स्टेटमेंट इज अ वेरी मीनिंगफुल स्टेटमेंट. व्हाई? बिकॉज एज द नेम इंप्लाइज, द स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो बेसिकली टेल्स एन इंडिविजुअल कि हाउ मच कैश केम इन टू द कंपनी एंड हाउ मच कैश वेंट आउट ऑफ द कंपनी. सो स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो इज बेसिकली कि कैश इनफ्लो कितना था. कैश इनफ्लो इज द मनी दैट इज कमिंग इन टू द ऑर्गेनाइजेशन, एंड कैश आउटफ्लो जो था वो कितना था, दैट इज द अमाउंट ऑफ मनी दैट इज गोइंग आउट ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन. वाई इज दिस पर्टिकुलर स्टेटमेंट वेरी मीनिंगफुल? दिस इज वेरी मीनिंगफुल बिकॉज कंपनीज के लिए ये जानना बहुत जरूरी है, या इन्वेस्टर्स के लिए, या ओनर्स के लिए, या क्रेडिटर्स के लिए, या लेंडर्स के लिए ये जानना बहुत जरूरी है कि जी पैसा कहाँ आ रहा है और कहाँ जा रहा है, और अगर जा रहा है तो किन जगहों पर जा रहा है, और अगर आ रहा है तो किन जगहों से आ रहा है. अब फॉर एग्जाम्पल, अगर पैसा आ ज़्यादा रहा है और जा कम रहा है, दैट मीन्स के मोर मनी देर इज मोर कैश इनफ्लो एंड लेस कैश आउटफ्लो. इसका मतलब है कि जी कंपनी जो है वो पैसा जो है ना वो जमा करके बैठी हुई है. अब जमा करके बैठने का तो कोई फायदा नहीं है, राइट? आपका जो हमने बात की थी टाइम वैल्यू ऑफ मनी की, उस केस में तो फिर आपको नुकसान ही हो रहा है. यू नीड टू इन्वेस्ट दैट मनी. आप मशीनें खरीदें, आप लैंड खरीदें, आप बिल्डिंग खरीदें, आप बिजनेस एक्सपेंड करें, आप दूसरी कंट्री में जाकर बिजनेस खोलें, बट यू नीड टू स्पेंड दैट मनी. सो अगेन, दीज आर द काइंड ऑफ this is the kind of analysis that people do when they see a statement of cash flows. How much cash is going in, how much cash is going out, kya company effectively apne cash inflows ko utilize kar rahi hai, kya cash, agar cash outflows zyada hain aur cash inflows kam hai, iska to matlab hai ki company ke paas paisa aa hi nahi raha. Company interest kaise degi, company payments kaise karegi, company cheeze kaise puri karegi, company suppliers ko kaise paisa degi, company workers ko kaise salaries degi, wo bhi worrisome hai. So statement of cash flow jo hai basically tells people as to how much money is coming in, cash inflows, and how much money is going out, cash outflows. Now, this point in time par agar hum aapse ye sawal kare ki jis balance sheet aur income statement mein kya farak, ek farak to ye ki ji balance sheet jo hai it gives you the financial position, and income statement it gives you it tells you if the company is profitable or not. The second difference between balance sheet and income statement is basically that balance sheet is for one specific time. It's just like, it works like a camera. Camera mein kya hota hai? Main agar abhi picture abhi khichun, to wo picture आज की डेट में एक स्पेसिफिक टाइम के लिए होगी. लेट्स से कि अगर टाइम हमारा इस वक्त 4:45 हुआ है, तो फॉर 21 जून 2012 एट 4:45 आई हैव टेकन योर पिक्चर. अगर मैं आप ही की पिक्चर 4:46 पर लूँगी, तो शायद अगर आपका हाथ यहाँ था तो शायद यहाँ पर हो, या अगर आपका आपका जो फेस था वैसे था शायद ऐसा हो, राइट? सो every minute that I take your picture, your position, your posture, your facial expressions might change. बिल्कुल इसी की तरीके से जो आपकी बैलेंस शीट होती है, that's a picture of the financial position of a company. And as a result of which, आप जो बैलेंस शीट बनाते हो, that is for one particular date. एक स्पेसिफिक डेट के लिए बनती है बैलेंस शीट as on 31st December 2012, बैलेंस शीट as on 30th June 2012. कि 30th June 2012 को कंपनी की फाइनेंशियल पोजीशन क्या थी, एसेट्स कितने थे, लाइबिलिटीज कितनी थी, ओनर्स इक्विटी कितनी थी. 31st December को कंपनी की फाइनेंशियल पोजीशन क्या थी, एसेट्स कितने थे, लाइबिलिटीज कितनी थी, ओनर्स इक्विटी थी.
ऑन द अदर हैंड जब आप इनकम स्टेटमेंट बनाते हैं, इनकम स्टेटमेंट इज ऑलवेज मेड फॉर अ ड्यूरेशन ऑफ टाइम, एक पर्टिकुलर पीरियड के लिए बनती है. इनकम स्टेटमेंट फॉर द ईयर एंडिंग 31st December 2012 का मतलब है पूरे 2012 के साल के लिए जनवरी 1st से लेकर दिसंबर 31st में जितने रेवेन्यूज आए और जितने एक्सपेंसेस हुए उसकी बेसिस पर मैं कैलकुलेट करूंगी कि कंपनी प्रॉफिटेबल थी या प्रॉफिटेबल नहीं थी. सो वन ऑफ द बेसिक्स और वन ऑफ द वेरी इंपॉर्टेंट डिफरेंस बिटवीन बैलेंस शीट एंड इनकम स्टेटमेंट इज कि वो बनती कब है. बैलेंस शीट इज जस्ट लाइक अ पिक्चर दैट इज फॉर वन पर्टिकुलर टाइम. आप एक पर्टिकुलर टाइम पर कंपनी की फाइनेंशियल पोजिशन चेक करते हो. इनकम स्टेटमेंट इज फॉर अ ड्यूरेशन ऑफ टाइम, फॉर अ पीरियड ऑफ टाइम, जहाँ पर उस पूरे ड्यूरेशन में आप रेवेन्यूज के बारे में इकट्ठा करते हो, आप एक्सपेंसिस इकट्ठे करते हो और प्रॉफिट कैलकुलेट करते हो फ्रॉम टू डिफरेंट डेट्स. एक पूरे पीरियड, एक पूरे ड्यूरेशन के लिए प्रॉफिट जो है वो आप कैलकुलेट करते हो. स्टेटमेंट ऑफ कैश फ्लो मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ, बट प्राइमरली अ लॉट ऑफ टाइम दे आस्क यू कि जिस बैलेंस शीट और इनकम स्टेटमेंट में क्या फर्क है, तो वो हमने आपको बता दिया. क्वेश्चन है कि शुड वी कंटिन्यू और नॉट. आई थिंक दैट वी गोइंग टू फिनिश आवर लेक्चर नंबर 28 राइट हियर एंड वी विल स्टार्ट लेक्चर नंबर 29 फ्रॉम द वेरी सेम पॉइंट. फाइनेंशियल स्टेटमेंट को ही हम डिस्कस करेंगे एज द वेरी फर्स्ट थिंग इन लेक्चर नंबर 29. द गुड पार्ट इज दैट वी आर ऑलमोस्ट नियरिंग द एंड ऑफ द कोर्स एंड वी जस्ट हैव टू थ्री मोर लेक्चर्स टू गो. सो लेट्स जस्ट स्टॉप राइट हियर. And till we meet again for lecture number 29, Allah Hafiz.